हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। दोस्तों आज हम देखेंगे जो बाइक के अंदर हॉर्न होता है, इसके अंदर क्या होता क्या नहीं, इसको खोल कर देखेंगे और ये कैसे बजता है। दोस्तों ये बड़ा वाला हॉर्न है, ये मीडियम साइज हॉर्न है दोस्तों, ये सबसे छोटा हॉर्न है। तो चलो चलते हैं वीडियो की तरफ।